तो मेरे पास यहाँ पे 2 स्मार्टफ़ोन्स थे, एक एप्पल का और एक एंड्रॉयड का। तो मुझे लगा क्यों ना इसका अलार्म साउंड टेस्ट किया जाए, किसकी साउंड यहाँ पर ज़्यादा लाउड है। तो मैंने यहाँ पर सोचा फटाफट इन सारी चीज़ों को निपटा करके मैंने 2 अलार्म्स यहाँ पर लगा दिए, अपने आईफ़ोन में और अपने यहाँ पर दूसरे वाले एंड्रॉयड वाले फ़ोन पे। तो दोनों में जैसे अलार्म मैंने सेट किया, तो मैंने यहाँ देखा कि भाई साहब आईफ़ोन तो यहाँ पर आप कितनी भी गहरी नींद में रहो, आपको तो डेफ़िनेटली उठा देगा। लेकिन यहाँ जो एंड्रॉयड है, ऐसा लग रहा है कि दे नीड टू वर्क ऑन इट, क्योंकि नींद आएगी, नींद जाएगी नहीं, और अलार्म से डेफिनेटली लोगों का नींद जाना चाहिए। तो आप इसके बारे में क्या सोचते हैं? आईफोन या एंड्रॉयड, किसकी अलार्म साउंड क्वालिटी तगड़ी थी? मुझे कमेंट में जरूर बताएं।